हाँ। आराम से ओके। रेडी हो? हाँ। चलो। यस, आप कंफर्टेबल हैं? आप यहीं से हैं प्रॉपर? मैंने स्नो में किया था। हवा तेज है आज। हवा तेज है। ऊपर नीचे लेफ्ट। आपका शुभ नाम क्या है? मेरा नाम सन्नी रावत है सर। अभी हम सनी रावत के साथ आकाश की ऊंचाइयों को छू हाँ जी।
वो कराना था। हाँ उन्हें बहुत नहीं मुझे मेरे बच्चों को पैराग्लाइडिंग कराना था, वो मेन। आपने तो हाँ आप ये मुझे पसंद है, मुझे करना था फिर से। एक्टिविटी तो करनी चाहिए ना। फिर तो वही ज़िंदगी है, कंप्यूटर के आगे बैठ के। आप कहाँ तक पढ़े सभी? बस। और यहाँ पे टूरिस्ट कब तक रहते हैं? ये सर आपका अगला मंथ 15 तारीख है, उसके बाद बरसात शुरू हो जाती है, एक्टिविटियाँ सारी बंद हो जाती हैं। अच्छा। तो अभी नवंबर के बाद बंद हो जाएगा। मतलब ये खुजली आ रही थी। आप रिलैक्स हो। हाँ मैं रिलैक्स। आप मत करो, मुझे खुजली आ रही थी। यहाँ पे खेती बाड़ी क्या होती है? सर मैक्सिमम और आपकी नृत्य क्या बोलते हैं? डांस। हाँ, देव यात्रा निकल नगर में रह रहे हैं, नगर में एक देव यात्रा थी। अच्छा हाँ हाँ, गुड़दौड़ में कुछ वो सीताराम मंदिर के पास हमें जाना था, बड़ा लेट हो गया। आज हम जाएंगे शाम को, नहीं दर्शन करने के लिए। रिवर राफ्टिंग होती है ना यहाँ पे? तो कितना है उसका रिवर राफ्टिंग का टाइमिंग? कुछ पानी ठंड, वो जैकेट वगैरह देते हैं? नहीं वो ठंडा पानी की वजह से। और कितना है उसका चार्जेस? अंदाज मैंने किया भी नहीं है। मुझे अपने बच्चों को कराना है। हम 6 हैं। कितना सुंदर है ये नीचे ग्रीन। एक तो गाना है ना, पहाड़ से हूँ भाई जी पहाड़ से। मैं उन सिंगर से मिला था लास्ट टाइम जब आया था नवंबर में।
इंडिविजुअल फ्लाइंग कब होता है, कितने उसके बाद होता है इंडिविजुअल फ्लाइंग? अब सीधे रख लूँ पैर? ये लीजिए आपका, सबसे पहले इसको बंद कर।